Hi everyone, welcome back to my channel, and this is again a travel vlog. So it was weekend, Monday to Friday job करके we were completely exhausted, so we were thinking like let's go somewhere. And as you can see, we are having a 4-year-old child, so with her हम हर जगह नहीं जा सकते, पॉसिबल नहीं है. पर वो काफ़ी टाइम से ज़िद कर रही थी, उसको ट्रैकिंग और वाटरफॉल देखना था. तो वी जस्ट गूगल इट आउट एंड देयर इज़ अ प्लेस कॉल्ड टी वाटरफॉल 35 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम बैंगलोर एंड इट्स अ नाइस प्लेस. हम यहाँ पे 1.5 घंटे के अंदर पहुँच गए थे. सो हियर वी आर पार्किंग आवर कार. यू आर हैविंग two parking space there. It's a small bridge across there, both sides you can park your car. So we just park our car there. They ask us to pay 50 rupees and here is the main entrance. As you can see we are going. तो यहाँ से हम लोग ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं. ये ब्रिज है जो आपको अपनी कार पार्क करने के बाद क्रॉस करना पड़ेगा. और इस ब्रिज के आसपास आपको बहुत मंकीज़ मिलेंगे, अभी आपको दिखेगा वीडियो के अंदर. और ये देखो आप, ग्रीनरी है चारों तरफ, पानी. सो इट्स अ गुड place like for spending a weekend for like 3-4 hours. You can spend a good time here. And moving ahead, yeah, these two friends, we saw them there and lots of monkeys. Be careful about that. And there is a small temple near this place and इसकी ब्यूटी को बहुत ज़्यादा enhance कर रहा है. स्टेप्स लेके यहाँ से हमें ट्रैकिंग का वे स्टार्ट करना है. सो यहाँ से हमने ट्रैकिंग स्टार्ट करी है. अमित आन्या को अपने साथ लेके जा रहे हैं क्योंकि आन्या उस टाइम पे थोड़ा सा ज़िद कर रही थी कि वो उसको वॉक नहीं करना है. बट देन आफ्टर लाइक 3-4 मिनट्स शी सेड लाइक शी कैन वॉक. सो या, this is the track. So sometimes plane is also coming and some rocks ups and downs were there, but it's not that difficult. It's a quite easy track. And here as you can see, people are like sitting over the rock and they're enjoying the beauty. यहाँ पे मैंने अमित की कैप लेके थोड़ा पोज मारने की कोशिश करी है. एंड आन्या इज़ कमिंग बिहाइंड मी एंड लाइक यू कैन सी द वाटर इज़ फ्लोइंग, द रॉक्स, अमेजिंग प्लेस. लाइक if you really want to feel the nature, you are a nature lover and you are just not having much time, in like 3-4 hours you can enjoy that like serenity and beauty of the nature. So here Amit is sitting on the rock. Now Anya भी बोल रही है कि उसको भी वहीं पे जाके फ़ोटो क्लिक करानी है और वीडियो बनानी है. तो Amit is taking her to that place and like you can see the flow of water, so soothing for the eyes, so relaxing. And here you go, you can see the waterfall behind us. The waterfall is so amazing. Here we all are clicking pictures and enjoying the beauty of this waterfall. So the main thing about this, like this is a amalgamation of two waterfalls. That's why the beauty is like so captivating and people are taking bath, they are taking showers under the waterfall. And मैंने भी सोचा था कि मैं ऐसा ही कुछ करूँगी, लेकिन पानी बहुत ठंडा था. एंड एज यू कैन सी आन्या और मैं फ़ोटो क्लिक करा रहे हैं. और अगर आपको यहाँ पे फ़ोटो वीडियो शूट करनी है, दैट इज़ अ गुड प्लेस. बट अगेन आई विल टेल यू, दिस ब्यूटी वी कैन नॉट कैप्चर इन लाइक फ़ोन एंड कैमराज, but you must go and watch this place. This is really amazing. Now Anya is telling me like she wanted to go and like take a shower. सो उसने अपना स्विमिंग कॉस्ट्यूम और सब कुछ वो घर से लेके गई थी. उसको बहुत मन था कि वो वाटरफॉल जाके वो ये सब करेगी. तो यहाँ पे हमें तो उसको लेके जा रहे हैं एंड शी इज़ सो एक्साइटेड टू गो देयर. लेट्स सी व्हाट शी विल डू. Oh my god, she is wearing the goggles. Now she is like just shaking the water like if it is cold or hot. Now she is like, I want to take shower, but take me to a place where we have a normal water. So that was quite funny. Here Anya and Amit, they both are clicking pictures and they both are enjoying the water, the showers. See the water gushes, they're coming down. सो अमेजिंग. नाउ आई थॉट लाइक मुझे भी ट्राई करना है, बट मुझे बहुत डर लग रहा था क्योंकि जो रॉक्स थी वहाँ पे वो बहुत स्लिपरी थी. तो वेन एवर यू आर प्लानिंग, जस्ट फर्स्ट चेक द रॉक, लाइक इफ इट इज़ स्लिपरी देन फर्स्ट सेटल डाउन. हियर आई एम स्टैंडिंग ऑन अ रॉक एंड थिंकिंग लाइक कि मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ क्योंकि पानी बहुत ठंडा था. जहाँ पे जितने भी लोग वहाँ पे शावर ले रहे थे सब लोग का ये कहना था कि पानी बहुत ठंडा है. बट स्टिल मैंने सोचा कि मैं यहाँ तक आई हूँ तो मुझे इसका एक बार तो लुत्फ़ उठाना ही चाहिए. तो मैं पानी के अंदर चली गई
और जैसे ही मैं वाटरफॉल के नीचे जाके खड़ी हुई हूँ, मुझे इतनी ठंड लगी है, बट बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। ये तो आपको मतलब अगर आप जा रहे हो तो आप प्लान करो, आप ये चीज़ तो अपना शावर लेना और वहाँ पे बैठना, स्टे करना थोड़े टाइम के लिए, इंजॉय करना, एंड द मूवमेंट ऑफ वाटर ना, देन वाटर इज़ कमिंग डाउन फ्रॉम रॉक्स, इट्स टोटली अमेजिंग। देन देयर इज़ अ स्मॉल ट्रैक, लाइक जैसे ही आप ये वाटरफॉल देखते हो उसके बाद आप ऊपर जाके चेक कर देखते हो, तो आपको पता चलता है कि वाटर पानी जो है वो आ कहाँ से रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कितना मस्त पानी बह रहा है यहाँ से, और ये जो मेन रॉक है यहाँ पे लोग बैठे हुए हैं, दे आर जस्ट रिलैक्सिंग। आपको काफ़ी स्टॉल्स मिलेंगी जहाँ पे आपको फ्रूट स्नैक्स कुछ खाने को मिल सकता है। देन आन्या जिद कर रही थी कि उसको वाटरमेलन खाना है, देन वी हैव टेकन द फ्रूट सैलेड, and here Anya and Amit, they both are going back. So like that's it, this is the whole trip and it was completely awesome. तो यहाँ पे करते हैं एंड। अगर आपको कंटेंट यूज़फुल लगा प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल।